अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप लोग सब कैसे हैं। उम्मीद करती हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, आज मैं आपको ऐसी रेमेडी बताऊंगी जिससे आजकल जो मौसम ख़राब चल रहा है और सर्दियों में गर्मियों का ही जो नज़ला ज़ुकाम वगैरह हो रहा है, हम कितनी मेडिसिन यूज़ करते हैं बट हमें आराम नहीं आता। तो चलें व्यूअर्स, आज मैं आपको एक ऐसी रेमेडी बताती हूँ जिससे गर्मियों का जो ज़ुकाम हुआ है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाए। हम ये रेमेडी स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं आपसे एक बात कहना चाहूँगी, एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियो को लाइक्स कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और बेल आइकन के बटन को प्रेस करना मत भूलिए, क्योंकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहले पहुंचेगी अगर आप बेल आइकन प्रेस करेंगे। तो चलें व्यूअर्स, अब चलते हैं रेमेडी की तरफ। चलें दोस्तों, सबसे पहले हम इसमें अदरक का 1 इंची टुकड़ा लेंगे, जिसको हम इस तरह करेंगे। दोस्तों व्यूअर्स, हमें देखें इतना सा लेमन लेना है। ये है तेज़पत्ता, ये है लौंग और ये है दालचीनी, ठीक है। और ये है, हमने 2 गिलास पानी रखा हुआ है। आप अपने तरीके से, आपको जितना यूटिलाइज़ करना हो आप अपने लिहाज से कीजिएगा। और चलें हम शुरू करते हैं। पहले हम इसमें डालेंगे हमने इसमें अदरक डाल दी है, थोड़ी सी आंच को बढ़ा देंगे। फिर हम इसमें तेज़ पत्ता डाल दिया है हमने, और अब इसमें हम लौंगे डालेंगे, दालचीनी डालेंगे। फिर अच्छा व्यूअर्स, एक बात तो मैं आपको बताना भूल गई कि इसमें एंड में हम शहद ऐड करेंगे। व्यूअर्स, मेरे पास तो असली शहद नहीं था। अगर आप लोगों के पास देसी शहद होता है तो वो तो उसके ज़्यादा बेनिफिट हैं, तो आप वो यूज़ कीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा आराम आएगा। बहती नाक और बिल्कुल ही गला ख़राब, खराश, अदरक जो होती है बेसिकली ये अंदर से पूरा रेशा साफ़ करती है। ये देखें, अब इसको हम ये देखें, ये अच्छे से पकता रहेगा, अच्छे से ये अपना अर्क छोड़े। अदरक अच्छे से इसमें अपना अर्क छोड़े। गरम मसाला जो हमने डाला है वो अपना अच्छा सा अर्क छोड़ दें इसके अंदर अच्छे से। ये आप इसको, आपने मिसाल के तौर पे 2 कप लिया है तो ये 1 कप का बनेगा, 1 कप पानी सूखेगा, क्योंकि इसमें जितनी भी रेमेडीज़, जितने भी मसाले डले हुए हैं वो सारा इसमें अपना अर्क छोड़ेंगे। उससे जितना ये पकेगा, जितना बॉयल होगा, उससे ये उतना अच्छा बनेगा। इसके फ़ायदे और अच्छे होंगे और जल्दी ज़ुकाम में असर होगा। देखें कितना बॉयल हो रहा है ये देखें, ये इसने अपना कलर चेंज करना स्टार्ट हो गया है। पहले हमने डाला था तो बिल्कुल पानी हो रहा था, और अभी देखिए आप कि पानी ने अपना कलर चेंज कर लिया है। इसको पकने देंगे अच्छे से हम, जितना पकेगा उतना अच्छा है। फिर हम इसके अंदर, ये देखें ये लेमन है, फिर हम इसके अंदर लेमन डाल देंगे। लेमन डाल दिया। अब इसको हम पकने देंगे अच्छे से। और व्यूअर्स देखें, ये है शहद, ये देखें। ये शहद हमने ऐड किया। देखिए शहद के बाद इसने अपना पूरा कलर चेंज कर लिया है। इसको अच्छे से बॉयल आने देंगे हम। फिर उसके बाद हम इसे कप में निकालेंगे। चलिए व्यूअर्स,
हमने पूरा से 10 मिनट तक पकाया है। 10 मिनट के बाद पकाने के बाद इसके देखें टेक्सचर कैसा हो गया है, हमें यही चाहिए। ठीक है व्यूअर्स, ये जो है रेमेडीज़ बहुत ही अच्छी है, बहुत ही करामतदार है, बहुत ही अच्छी है। अब हम इसे निकालेंगे कपों में, भले से इसके अंदर ये आने दें। आजकल मौसम इतना व्यूअर्स ख़राब चल रहा है, जिसकी वजह से हर आने वाले को हर उसमें ये इश्यूज़ चल रहे हैं बहुत ज़्यादा। ये हम एंड में इसको स्पून से निकाल लेंगे। बहुत ज़्यादा ना मौसम गड़बड़ कर रहा है, जिसकी वजह से हर आने वाला जो है इंसान इसी बीमारी में मुब्तला हो चुका है। और व्यूअर्स, मैं आपसे एक बात और कहना चाहूँगी, आजकल डेंगू बहुत चल रहा है, तो डेंगू के हवाले से भी मैं आपको ज़रूर वीडियो शेयर करूँगी। उसकी भी रेमेडी आपको ज़रूर बहुत जल्द आपके लिए लेकर आऊँगी। वो भी बहुत ज़बरदस्त है, कितने लोगों ने उसको यूटिलाइज़ किया है। उसके 100 में से 75% जो होते हैं रिज़ल्ट आए। तो दोस्तों, मेरा जो ख़्याल है, मेडिसिन से ज़्यादा अच्छा ना रेमेडी अच्छी होती है, क्योंकि देसी टोटके जो होते हैं वो बहुत जल्दी रिकवर कर लेते हैं, ना कि मेडिसिन आपको साइड इफ़ेक्ट भी करती हैं। और दूसरा कि उसके ना साइड इफ़ेक्ट्स बहुत होते हैं, और ये देसी टोटके होते हैं, इससे बहुत जल्दी बंदा रिकवर हो जाता है। कोई इसके साइड इफ़ेक्ट नहीं होते हैं, बिल्कुल अच्छे होते हैं। जैसे कि आप पिएं, और आप मुझे ज़रूर वीडियो में बताइएगा, कमेंट्स करके बताइएगा कि ये किस तरीके से आपको असर किया है और इसमें कितने अच्छे बेनिफिट थे, आप लोग कितनी जल्दी रिकवर हुआ है आपका ज़ुकाम। तो चलें दोस्तों, आपसे उम्मीद करती हूँ कि मेरी वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा अगर आपको पसंद आए, और मुझे कमेंट्स में ज़रूर करके बताइएगा कि रेमेडी आपको कैसी लगी। और फ्रेंड्स, मैं आपसे ये भी कहना चाहूँगी कि मेरी वीडियो को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, बेल आइकन के बटन को प्रेस करना नहीं भूलिएगा, क्योंकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो सबसे पहले आपके पास आएगी अगर आपने इसको बेल आइकन को प्रेस किया होगा। तो चलें दोस्तों, अब मैं आपको नेक्स्ट रेमेडी के साथ मिलूँगी। जब तक कि मुझे इजाज़त दें, अल्लाह हाफिज़।